हाँ काफ़ी हो गया पहले से। ये देखो लाइनिंग देख रहे हो, ये लाइनिंग इसलिए लाइनिंग आ जाती है इनको। नमस्कार दोस्तों, दिलीप कार मैकेनिक, यमुनानगर, दिल्ली। तो दोस्तों आज मैं दिखाने वाला हूँ, ये गाड़ी है होंडा IB टेक। इस गाड़ी में है डिस्क पैडों में दिक्कत आ रही है। दिक्कत क्या है कि गाड़ी में आ रही है आवाज़, जैसे ही पेडल दबा रहे हैं ब्रेकों में तो घर घर की आवाज़ आ रही है। तो हमने देखा डिस्क पैड खोल के, देखो इसके डिस्क पैड खत्म हुए, देखो बिल्कुल खत्म हो चुके हैं, ये खुलवा लिया हमने। तो रीजन क्या रहता है, ये रीजन रहता है कि जब सर्विस करते हैं उस टाइम ब्रेकों को साफ करा लेना चाहिए, ब्रेक की कंडीशन चेक करिए कि इसमें डिस्क पैड कितना है, कितना माल है इसके अंदर, हमारी अगली 10,000 तक चलेंगे नहीं चलेंगे। कुछ लोग क्या कहते हैं, ऐसे ही तेल चेंज कराए ब्रेक को दिखते ही नहीं है, कहीं ब्रेक करानी नहीं करानी, तेल फिल्टर चेंज कराया होगी सर्विस, बस लेके चल देते हैं गाड़ी को। अब वो उसमें क्या होता है भाई, 1000 किलोमीटर चलने के बाद ही डिस्क पैड खत्म हो जाते हैं और प्लेटें अपनी घिस जाती हैं। तो ये जानकारी के लिए वीडियो, कभी भी आप सर्विस कराएं तो अपने डिस्क पैड जरूर चेक कराएं। अब मान लो आपने सर्विस करा ली, आप लेके चले गए पहाड़ों पर गाड़ी में, कहीं हिल स्टेशन में चले गए, वहाँ जाके ब्रेक नहीं लग रहे गाड़ी के, और डिस्क पैड इतने, और वहाँ महंगा भी सामान मिलता है। दोस्तों ये वीडियो इसलिए है, कभी भी अपना सर्विस कराते हैं तो ये जरूर चेंज कराएं। तो मैं एक बार दिखाता हूँ कि इसकी प्लेट की क्या हालत हो गई है और प्लेट कैसी हो गई है। तो चलते हैं गाड़ी की तरफ, तो दिखाते हैं आपको। ये देखो, ये देखो, एक तो ये लाइनिंग देख रहे हो, ये लाइनिंग इसीलिए होती है कि ब्रेक सर्विस पे ब्रेक साफ करनी चाहिए, तो ब्रेक साफ भी नहीं कराते, ऐसे ही चलती रहती है, क्योंकि ब्रेक खुले ही नहीं, साफ क्या होगा, तो इसलिए लाइनिंग आ जाती है इनके ऊपर। और मैं दिखाता हूँ दूसरा वाला पली साइड का। ये देखो यहाँ पे इस वाली भी कितनी लाइनिंग आई हुई है, देखो ये वाली। मायने में तो ये हमें टर्न करानी चाहिए, प्लेटों को टर्न कराने के लगानी चाहिए इसमें फेस होके, लेकिन क्या है कि थोड़ा मौसम ख़राब है, आप देख पा रहे हैं बारिश हो रही है यहाँ पे, और हमारे गाड़ी वाले भैया बोला भैया जल्दी कर दो, मेरे काम करो, मुझे कहीं जाना है, तो भैया इसलिए थोड़ा सा इनका काम जल्दी से करके लगा के दे रहे हैं। कायदे में तो ब्रेक टर्न करानी चाहिए हमें, तो हम फिलहाल ऐसे ही रेगमाल से मारेंगे इसके अंदर, थोड़ा घिसेंगे जितना कम हो जाएगा। और कह रहे हैं मुझे जाना है, जल्दी है, इमरजेंसी है, तो जब लौट के आएंगे जब हम करेंगे इस काम को। फिलहाल हम ऐसे ही लगा देते हैं फेस करके भाई। चल रेगमाल मार ले इस पर। आप देख रहे हैं बारिश हो रही है, यहाँ पे पानी गिर रहा है, देख रहे हो, लग थोड़ा बाइक में इमरजेंसी जाना है इसीलिए। हाँ काफ़ी सही हो गया पहले से। डिस्क पैड है होंडा के, खोलते हैं डिस्क पैड, दिखाओ अंदर से। तो देखो मैं आपको दिखा दूँ एक बार, डिस्क पैड के अंदर ये वाली पत्ती होती है, देखो ये वाली पत्ती होती है, इस पत्ती से ना आवाज़ आना चालू, जैसे डिस्क पैड का मार्जिन खत्म होगा ना, इतना मार्जिन खत्म होने जाएगा तो ये पत्ती अपने आवाज़ करने लग जाएगी इस तरीके से। तो क्या होता है, मैकेनिक ना आवाज़ के चक्कर में इस पत्ती को तोड़ देते हैं, ऐसे लगा देते हैं, तो ना भैया गाड़ी वाले भाइयों को पता नहीं चल पाती कि क्या है, डिस्क पैड खत्म हो रहा नहीं हो रहा। देखो इसमें कितना मार्जिन है, जैसे ही मार्जिन खत्म होगा अपने पत्ती पाने लगेगा, तो अलग आवाज़ नहीं लगेगी, उस आवाज़ को समझ जाना चाहिए कि आवाज़ आ रही है। तो हम इसे अब लगाते हैं डिस्क पैड को, चलो भाई। पिस्टन को अंदर कर लेंगे इस तरीके से, पिस्टन को धकेल लेंगे, क्योंकि ना जैसे जैसे ना पिस्टन डिस्क पैड ख़त्म होता है, जैसे पिस्टन बाहर आता चला जाता है, तो इसलिए अंदर करते हैं इसे। देखो हमारा इधर से लग चुका है डिस्क पैड, कंप्लीट हो चुका है इधर का। अब चलते हैं दूसरी तरफ, तो इधर का भी एक बार रेगमाल मार लेंगे इसमें। ये देखो प्लेट हमारी बिल्कुल इधर की सही हो गई है रेगमाल से। डिस्क पैड चेंज हो गया है, और ध्यान रहे ये डिस्क पैड चेंज होने के बाद 2-3 बार ब्रेक मारने होते हैं। चल ब्रेक मार दे। टेस्ट पे चलते हैं, टेस्ट ड्राइव पे। हाँ तो हम चला के चेक कर रहे हैं गाड़ी को। अब हमारी जो आवाज़ थी वो अब नहीं आ रही है। लगाना भैया ब्रेक। अब जो ब्रेक की आवाज़ नहीं आ रही, जो पहले आ रही थी घर की आवाज़ आ रही है भैया? आवाज़ नहीं, अब नहीं, आवाज़ नहीं आ रही अब। तो भैया कितने दिन से आवाज़ आ रही थी गाड़ी में? इसमें हफ्ते 10 दिन से आ रही थी आवाज़ भैया।
अच्छा, तो कि ब्रेक मारने पे बार बार, वैसे भी नॉर्मली भी आ रही थी चलती गाड़ी में, ब्रेक मारने पे ज़्यादा तेज आ रही थी। अच्छा। हाँ जी। ठीक है, अब तो हो गया है। हाँ, अब तो आवाज़ नहीं आ रही गाड़ी में। अब ओके हो गया है। तो देख पा रहे हो, हमने गाड़ी को तो डिस्प्ले लगा के चली गई गाड़ी, हमारा काम ओके हो गया उसमें। लेकिन जो डिस्प्ले के अंदर बता रहा था क्या दिक्कत थी, मैं वो दिक्कत दिखा दूं, क्या प्रॉब्लम थी डिस्प्ले के अंदर। तो ये चारों डिस्प्ले मैंने रख लिया है, देखो ये देखो, ये चारों डिस्प्ले है, देख रहे हो, ये घिसे वाला डिस्प्ले है और ये वाला है। तो इन डिस्प्ले के अंदर वो पत्ती नहीं है, जो पत्ती किसी ने निकाल दी है ना, देखो यहाँ पे थोड़ा सा निशान आ रहा है, ये पत्ती जो होती है नहीं है, इन डिस्प्ले में पत्ती ही नहीं है। वो उस पत्ती की वजह से हमारे जो भी प्लेट कटी है, क्योंकि पत्ती नहीं थी तो आवाज़ कहाँ से करती, कहाँ से पता चलता क्या आवाज़ आ रही है। वो डायरेक्ट एकदम से वही जो मैंने बताया कि भाई थोड़ा माल होता है, पत्ती आवाज़ करती है तो उसे तोड़ के फेंक देते हैं, जिससे कुछ दिन चल जाती है। तो यही रहा इस वीडियो में। तो इसमें ये जानकारी थी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दिलीप कार मैकेनिक, यमुना नगर, दिल्ली। तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।